कुत्ता 2 साल से भूखा है। तभी इसकी मालकिन इसे खाने के लिए बुलाती है। खाना पाकर कुत्ता खुशी से नाचने लगता है। आ गई माल, आ गया। लेकिन खाने में मूली गाजर देखकर ये क्या है? और जल्दी जल्दी से सब्जी को फेंकने लगता है। अंदर कुत्ते को डॉग फूड मिलता है, लेकिन जैसे ही खाता है, नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। ये टमाटर का सूप था। कुत्ता गला फाड़ कर रोने लगता है। मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। इस साले का दिमाग ही हिल जाता है और इसे हर चीज में मीट दिखाई पड़ता है। तभी एक गाड़ी से असली मीट गिरता है। कुत्ते को लगता है कि उसे भूख की वजह से मीट दिख रहा है। हम संतोष पागल नहीं। लेकिन तभी ये छोटा कुत्ता आकर इसको भी लेकर चला जाता है।